तो गाइज इस लोंडे का कॉन्फिडेंस देखो न्यू हेयर स्टाइल कराने के बाद। मुझे अर्जेंट में एक गर्लफ्रेंड चाहिए, प्लीज दिलवा दो। मुझे अर्जेंट में एक बाथरूम धोने वाला ब्रश चाहिए, प्लीज दिला दो। बेटा जैसे तेरे बाल है ना, वो देखकर लोग तुझे अर्जेंट लेकर जाएंगे और सीधा बाथरूम साफ करेंगे। अब मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं तेरे जैसे से बात करूं। रिक्वेस्ट इतनी पड़ी है कि साला समझ नहीं आता किस किस से बात करूं। भाई तुझे जिसने भी रिक्वेस्ट भेजी है ना, जल्दी एक्सेप्ट कर ले और तुरंत जाकर टॉयलेट साफ करके आ, नहीं तो वो लोग किसी और को रिक्वेस्ट भेज देंगे। और एक बात बता, टॉयलेट धोने के बाद ये ब्रश साफ क्यों नहीं करता? थोड़ा ब्रश साफ रखा कर, वरना ब्रश को जंग लग सकता है।